बड़ी खबर आई। कफ सिरप पीने से बच्चों की मौत होने के दावों से जुड़ी खतरनाक बताई जा रही खांसी की दवा की जांच रिपोर्ट सामने आ गई। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने जांच रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक राजस्थान में कई बच्चों की मौत के बाद जिस कफ सिरप पर सवाल उठाए गए उसमें कोई भी खतरनाक चीज नहीं पाई गई। जांच रिपोर्ट के आधार पर उस कफ सिरप को बनाने वाली फार्मा कंपनी को क्लीन चिट दे दी गई। इससे पहले राजस्थान के साथ साथ मध्य प्रदेश के अलग अलग जिलों में कई बच्चों की रहस्यमयी तरीके से मौत होने के बाद हड़कंप मच गया था। बच्चों के परिवार वालों ने दावा किया कि खांसी की दवा पिलाने के बाद ही बच्चों की तबीयत बिगड़ी और फिर उन्हें बचाया नहीं जा सका, और इसकी वजह से राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश तक दहशत फैल गई। स्वास्थ्य विभाग पर भी लापरवाही के आरोप लगाए गए, क्योंकि दावा किया गया कि राजस्थान में जिस फार्मा कंपनी का कफ सिरप पीने से बच्चों की मौत हुई, 2 साल पहले उस कंपनी की कई दवाओं के सैंपल जांच में फेल हो गए थे। यही नहीं, दावा तो यहां तक किया गया कि जो कफ सिरप बच्चों को दिया गया था उसका भी एक सैंपल इसी साल फरवरी महीने में जांच के दौरान खराब क्वालिटी का पाया गया था। लेकिन आरोप लगा कि इसके बाद भी सरकारी अस्पतालों में मिलने वाले उस कफ सिरप पर रोक नहीं लगाई गई। खांसी की दवा पीने से बच्चों की मौत के दावों के सबसे ज्यादा मामले मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से सामने आए। वहां 24 घंटे के अंदर 2 बच्चों की मौत हो गई, जबकि बीते 3 हफ्ते में वहां 9 मासूमों की जान जा चुकी है।